जब माँ बाप बूढ़े हो जाते हैं ना तो उनको सहारे की जरूरत होती है, और बूढ़े सास ससुर की सेवा करना बहू का फर्ज होता है। ये बात आप बिल्कुल सही कह रहे हो। बुढ़ापे में सहारे की जरूरत होती है, पर बहू की जिंदगी में भी एक समय ऐसा आता है जब उसे भी सास ससुर और ससुराल वालों के सहारे की जरूरत होती है। जैसे जब वो नई नई शादी करके ससुराल में जाती है तो उसके लिए पूरे घर का माहौल नया होता है और खुद को नए माहौल में एडजस्ट करने की कोशिश कर रही होती है। या फिर जब वो माँ बनने वाली होती है, वो मानसिक और शारीरिक बदलाव से गुजर रही होती है। या फिर जब उसका बच्चा छोटा होता है तो बच्चे और घर दोनों की जिम्मेदारियां अकेले संभालने की कोशिश कर रही होती है। तो क्या आपको नहीं लगता कि बुढ़ापे में सहारे की उम्मीद भी सिर्फ उन्हीं को करनी चाहिए जो बहू की जरूरत के समय पर उसका सहारा बने? क्योंकि सहारा तो दो तरफा होता है ना।